नमस्कार दोस्तों, मैं संजय कुमार वर्मा आपका अपने YouTube चैनल हेल्दी विद वर्मा में हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी रहती है, जुकाम रहता है, हमेशा कफ और बलगम की जो प्रॉब्लम है आपको हमेशा बनी रहती है, आप अस्थमा के पेशेंट हैं या अस्थमा की वजह से आपको सांस लेने में दिक्कत रहती है और आपको बार बार जो ब्रीदिंग प्रॉब्लम अक्सर होती रहती है या लंग्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम आपको अक्सर होती रहती है, तो मैं आपको एक ऐसी टैक्टिक्स बताता हूँ, ऐसी एक रबिंग थेरेपी बताता हूँ। अगर आप उसे किसी भी वक्त दिन में 2 से 3 बार अगर आप करते हैं 2 से 3 मिनट के लिए, तो आप निश्चित रूप से लंग्स की कोई भी समस्या, चाहे वो अस्थमा ही क्यों ना हो, वो धीरे धीरे ख़त्म हो जाएगा। दोस्तों, क्योंकि अब विंटर स्टार्ट होने वाले हैं, सर्दियों में क्या है, खांसी सर्दी ये सब होता ही है। तो ये एक ऐसा तरीका है, अगर आप इसे करेंगे और कभी भी पहले तो अगर आपको सर्दी खांसी या लंग्स से रिलेटेड कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप इसको करते हैं तो वो प्रॉब्लम आपको होगी ही नहीं। और अगर आपको प्रॉब्लम कोई हो भी जाती है तो इस रबिंग थेरेपी को अगर आप करते हैं तो निश्चित रूप से आपकी सर्दी खांसी अस्थमा और लंग्स से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम, चाहे वो ब्रीदिंग से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, सारी की सारी ख़त्म हो जाएंगी। इसके लिए दोस्तों हमें करना क्या है, जो आपका हाथ में, ये आपके दोनों ही हाथों में ये जो उभरा हुआ भाग है, ये अंगूठे के नीचे जो ये वाला हिस्सा है, ये इसी तरह से आपके राइट हैंड में भी ये जो उभरा हुआ भाग है आपका अंगूठे के बिल्कुल जस्ट नीचे, आप इसको करना क्या है, ऐसे करके इनको दोनों को मिलाना है और इसको ऐसे ऐसे रब करना है, जस्ट लाइक दिस, ऐसे। ये आपको 2 से 3 मिनट के लिए करना है। और जब भी आपको समय मिलता है, सोते समय या ऑफिस में या घर पे आपको समय मिलता है, तो बस आप 2 से 3 मिनट आप इस एरिया को आपस में रब करेंगे और आप विश्वास कीजिए, किसी भी तरह की सर्दी खांसी और लंग्स से रिलेटेड प्रॉब्लम, चाहे अस्थमा ही क्यों ना हो, आपका धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा। दोस्तों, इसी तरह की जानकारियाँ मैंने अपने YouTube चैनल पर आप लोगों के साथ शेयर कर रखी हैं। आप उन जानकारियों का लाभ उठाइए, मेरा चैनल विज़िट कीजिए और हाँ, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ इस तरह की जो जानकारी है उसको ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी इन जानकारियों का लाभ उठा सकें। दोस्तों, अगर आपको कोई भी इस तरह की समस्या है तो आप मेरे नंबर 9760702030 पर संपर्क कर सकते हैं। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।